अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उमर, आप देख रहे हैं उमर इलेक्ट्रॉनिक्स। आज आपके सामने एक इको स्टार की 22 इंच LCD लेके आऊँ जिसमें फॉल्ट, इसकी आवाज़ का फॉल्ट है, इसमें आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही। और ये 22 इंच की है, ओरिजिनल इको स्टार की। मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें क्या फ़ॉल्ट है और इसे कैसे हम सही करेंगे। तो मैंने इसे पहले ही खोल लिया सारा, तो फॉल्ट भी मैंने क्लियर कर लिया है। और अब बताने का मकसद ये है कि आपको इसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज हो जाए। इसमें ये आईसी लगा हुआ था, इसका नंबर भी पढ़ा नहीं जा रहा, ख़राब हो चुका था। स्पीकर इसके शॉर्ट हो चुके थे, जिसकी वजह से स्पीकर इसके दोनों शॉर्ट हो चुके थे। ये ज़्यादा शॉर्ट हुआ था, लेकिन ये आवाज़ छोड़ चुका है और ये शॉर्ट हो चुका है ये वाला। तो इसकी जगह मैंने ये किट लगाई है। ये देख लें, ये 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक ऑपरेट होती है। और ये मैंने इससे कनेक्शन कर दिए हैं कंप्लीट। और ये जो कनेक्टर वहाँ पे थे, इसके यहाँ ये वाले मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं, क्योंकि अच्छा फील नज़र आए। कोई और मैकेनिक खोले और इसके डाउट ना निकाले कोई। और ये किट लगाने का तरीका ये है कि इसको 12 वोल्ट 8 वोल्ट से लेके 12 वोल्ट की सप्लाई मिलती है। आप जहीं मर्जी दे सकते हैं। इसमें 12 वोल्ट यहाँ पे लिखे हुए थे, ये देखें, ये 5 वोल्ट ग्राउंड, ये जस्ट ये लैंप के लिए है, और ये 12 वोल्ट, और ये फिर ग्राउंड। और ये देखिए, मैंने इसकी सारी फिटिंग मुकम्मल कर दी है। और इसका कनेक्शन का तरीका ये है कि आप इसके पिन नंबर 1 और पिन नंबर 9 पे इसकी ग्राम आती है, जिसे कहते हैं कि इसकी आवाज़ आती है, जो मेन आईसी के थ्रू आती है। वहाँ पे आपने दोनों ग्राम में इसकी लेफ़्ट और राइट पे लगाना है। और मैंने जो स्पीकर ख़राब था उसकी जगह एक दूसरा स्पीकर लगाकर ट्राई कर लिया है। हमारी आवाज़ क्लियर हो चुकी है।